हिमांशु भाई, तुम बता रही थी कि मेरे पास ऐसा कबूतर है जो और कबूतरों को मारता है। हाँ भाई है। दिखा दो उसको। भाई लाइक और सब्सक्राइब कर लेना भाई। लाइक सब्सक्राइब कर देंगे, दिखाओ फटाफट। देखो हम दिखाते हैं। देखते हैं कैसा कबूतर है जो और कबूतरों को मारता है। निकाल के लाओ फटाफट। दिखाओ। देखो भाई इस कागजी कबूतर ने देखो इसकी नार खोट ली, देखो नार के बाद। हाँ भाई देखो, भाई, नार के बाहर सारे कबूतर के खा चुका है ये कबूतर इतना खतरनाक है। प्लीज़ वीडियो लाइक कर देना।